क्या आपने कभी अचानक आसमान से आती एक धमाकेदार आवाज सुनी है? ये कोई साधारण आवाज नहीं, बल्कि इसे कहते हैं सोनिक बूम। जब कोई विमान या वस्तु इतनी तेजी से उड़ती है कि वो आवाज की गति को पार कर जाती है, तब ये अद्भुत घटना होती है। आमतौर पर आवाज की गति करीब 343 मीटर प्रति सेकंड होती है। जब विमान इस सीमा को पार करता है, तो उसके सामने हवा में दबाव बनता है और एक जबरदस्त झटका पैदा होता है। इसी झटके से एक तेज धमाका सुनाई देता है, जो सोनिक बूम कहलाता है। ये आवाज इतनी जोरदार होती है कि दूर दूर तक सुनाई देती है और कभी कभी इमारतें भी हिल जाती हैं। सोनिक बूम केवल तेज जेट विमानों से नहीं, बल्कि किसी भी वस्तु से हो सकता है जो आवाज से तेज गति से आगे बढ़े। ये विज्ञान की दुनिया का एक शानदार नजारा है।